कृष्ण कृष्णपक्ष अमुक्या श्री रविवार अमुकोत्पन्न भारद्वाज बौत रत्नस्य श्री प्रेमकुमी नाम सेनाम से रतन से भारद्वाद रमकृष्णिनाम सेतनो भारद्वाज गौत बहुमितामी नाम से अमुकोटोनाम से अमुकनाम से मतनमोहनाम से रजनी प्रथम नाम से साहल नाम से प्रभा द्वारा अमुक नाम से श्री माता जी कमला देवी नाम से रतन से भारद्वाज गोपन्न से श्री मृत्युजनदोष निवार्थ निवर्त श्री नारायण बलि ओधि क्रिया संपूर्णता श्री हवन दशा माता श्री कमला देवी रतन जीदा का अति अंतिम अरदास श्री गरुड़ पुराण कथा भोग इक्की सितंबर दो पच्ची दिन एतबारू स्थानक सनातन धर्म तुरी विखे पाया गया माँ हूं माँ ओ दुनिया वाले माँ हूं माँ ओ दुनिया वाले माँ बिना ना कोई लाड़ लड़ावे माँ बिना ना कोई गोदी बिच बठावे माँ हूँ दे मां ठंडी छा वो दुनिया बाले ओ माँ बाप दी करो सेवा दुनिया बाले ओ माँ बाप दी करो सेवा दुनिया वाले जिदा प्रेम जी ने प्रेम रतन जी ने कितनी सेवा पच्चीस साल सनवर पुत्र बन के मिलिया आशीर्वाद माता मिलिया आशीर्वाद माता निस्वार्थ की सेवा रब ने रखा भी नहीं कोई ओला माँ हों माँ ओ दुनिया वाले मां हों माँ ओ दुनिया बाले ओ माँ ठंडी छा ओ दुनिया वाले गरुड़ प्राण जी के पहले ही अध्याय में नारायण ने यही कहा कि हे गरुड़ जीवात्मा जब अपने शरीर से प्राण परित्याग करती है शरीर तो उसका सामने ही पड़ा है और जाने वाला अपने शरीर के पास खड़ा देख रहा है कि परिवार बड़ा रो रहा है बड़ा विलाप कर रहा है उस जाने वाले का भी मोह जाग जाता है कि हाय मेरा परिवार कितना प्रेम कितना प्यार मुझसे करता है पर क्या देखता है जिस शरीर को रो रहे थे मिलाप कर रहे थे शरीर तो चार कंधों पे सवार हो गया राम नाम संत है राम नाम संग कहते हुए उस शरीर को शमशान ले गए क्योंकि ये हाथ नहीं चल रहे ये जीभा नहीं बोल रही आंखें नहीं देख रही ये कान भी नहीं सुन रहे सुनने वाला देखने वाला बोलने वाला तो इस शरीर में कोई और ही बैठा है जिस शण, जिस समय वो इस शरीर को छोड़ देगा तब हाथ तो होंगे पर चलेंगे नहीं जीव तो होती है पर वो बोलता नहीं गई उड़ गई ते पुत बेजान हो गया वो बंदा कड़ी दो कड़ी दा मेहमान ते सुन पायल के आ, अरे कोई गाल होगा एक जोली में फूल भरे हैं एक जोली में बाटे एक जोली ने से भी किसी के बच जाते do 아 wow. wow. शांति देना मेरे दीनानाथ मैं देख रहा हूँ बहुत सारे शोक प्रस्ताव आए हुए हैं बहुत सारे हमारे महानुभाव यहाँ पर पहुंचे हुए हैं परिवार की ओर से हमारे उदरती स्पीकर साहब